गाइज वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज़ आनंद एंड यू आर वाचिंग द व्लॉगर आनंद। गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हम हमारी बाइक को वॉश करने वाले हैं, क्योंकि आपको पता है लॉकडाउन चल रहा है। लॉकडाउन के अंदर मैंने कम से कम 1 महीना हो गया बाइक को स्टार्ट नहीं की है, तो आज उसको कवरिंग से हटाएंगे और उसको वॉश करेंगे। जैसा आप लोग देख सकते हैं अभी मैं गाड़ी में बैठा हूँ, तो गाड़ी को भी स्टार्ट कर लेते हैं। इसको स्टार्ट किए हुए भी काफ़ी टाइम हो गया। गाइस आप देख सकते हो ये बाइक धोने का प्लान था, लेकिन थोड़ी थोड़ी बारिश आने लग गई है। गाइस आप देख सकते हो आज ये बाइक वॉश हो गई है, और अगले वीडियो के अंदर हम इस पर राइड पे भी जाएंगे। इसी वीडियो में चल जाते, पर ये वीडियो लंबी हो जाती है, इसलिए इस पे गए नहीं। कैसी लगी है वीडियो? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके मुझे बताना कैसी लगी ये वीडियो। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।